अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी ये बहुत ज़्यादा अहम जो है वो बात हम करने जा रहे हैं कि जिस यूनिवर्सिटी ने जो टाइम है वो तो कम कर दिया है, लेकिन कुछ और भी हमें हदायत दी हैं कि आप इन हदायत पे अमल करेंगे। चलें जी वो हदायत देखते हैं, आपको मैं दिखाता हूँ। मेरे पास काफ़ी जो है वो उन्होंने लोगों ने स्क्रीनशॉट भेजे हुए हैं जी। मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि चलें आप सबका भी जो है वो भला हो जाए। अच्छा जी, एक स्क्रीनशॉट तो ये है, ठीक है जी। वो ये है, वो कह रहे हैं कि प्लीज़ स्टार्ट योर एग्ज़ाम ऑन द गिवन टाइम। ये थोड़ा जूम करके देख लेते हैं। गिवन इन द डेट शीट, नो एक्स्ट्रा टाइम विल बी गिवन। जैसे जी हमने पिछली दफ़ा मैं बता चुका हूँ कि आपने जो है वो कैसे लॉगिन करना है, जो सब वो पास पूछ करने की बाबत बता चुका हूँ। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने खुद कह दिया, क्योंकि उन्होंने मॉडिफाई सिस्टम कर दिया, ठीक है। वो पहले जो है वो उन्होंने अपना सिस्टम चेक किया था कि क्या ये कर सकते हैं, लेकिन उनको सब पता चल चुका है कि ये बच्चे हैं वो पास करते हैं, उसकी फ़ाइल की सेटिंग चेंज करते हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर आप फ़ाइल की सेटिंग चेंज करेंगे तो आपका रिज़ल्ट जो है वो रोक लिया जाएगा, ठीक है। ये मैं पिछली वीडियो में बात सारी कर चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखी तो वो देख लें, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। अच्छा जी, उसके बाद ये कि कोई भी स्टूडेंट जो है वो एक्स्ट्रा टाइम उनको अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है जी। एक्स्ट्रा टाइम, अच्छा, और दूसरी बात ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट ये है कि हर स्टूडेंट ने 9:30 से, यानी कि अगर जिनका 9 से 10 बजे तक पेपर है तो 9:30 से पहले पहले लॉगिन होना है। सब ने, जो 9:30 के बाद लॉगिन होगा वो लॉगिन ही नहीं हो सकेगा, ठीक है जी। तो आधे घंटे से पहले पहले आप सब ने लॉगिन हो जाना है हर हालात में, ठीक है। आपको की मिले, आपको जो मर्ज़ी मिले या ना मिले, हमें उनसे कोई गर्ज नहीं, हमें सैपली नहीं देनी यार, ठीक है। तो मेहरबानी फ़रमाएँ और सारे जो है वो लॉगिन कर लीजिए। फ़र्ज़ करें आपका 1 बजे पेपर है, मेरा आज 2 बजे पेपर है, तो मैंने जो है वो 2 अढ़ाई से पहले पहले लॉगिन होना है। 2 बजे हो जाऊँ तो मुझे 3 बजे तक ही टाइम मिलना है, ठीक है जी। मतलब 3 बजे तक मुझे टाइम मिलना है, लेकिन अगर मैं 20 मिनट पे लॉगिन होता हूँ तो मुझे 40 मिनट मिलने हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं 2:31 पे लॉगिन होता हूँ तो मैं लॉगिन ही नहीं हो सकूँगा। ये स्क्रीनशॉट ना काफ़ी लोगों ने सेंड किए हुए हैं, तो उनमें से ये भी कल था, ठीक है जी। तो वो आपने अच्छे से जो है वो कर लेना है, ठीक है। और बाकी आपको पता है कि टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा उन्होंने कम कर दिया है, और ये सारा इसलिए हुआ है कि उन्होंने अपना सिस्टम चेक किया था और उनको ये भी पता है कि भाई, और वो इम्पोर्टेंट बात ये भी है कि वो कहने कि जब आप लॉगिन करते हैं तो तब भी आपका टाइम नोट किया जाता है, और जब आप मतलब सबमिट करते हैं तब भी आपका टाइम नोट किया जाता है, ठीक है जी। तो यही कोशिश करनी है कि 3 बजे से पहले पहले आपने सबमिट कर देना है। अगर आप 3 बजे के बाद सबमिट करेंगे तो उनका टाइम जो है वो रिकॉर्ड हो जाएगा। पास पूछ मतलब अगर हो भी जाए तो कोई मसला नहीं, लेकिन 3 बजे से पहले आपने जो है वो सारा काम कर देना है। अगर 3 बजे के बाद आप सबमिट करेंगे तो आपका रिजल्ट रोक लिया जाएगा, ठीक है। ये सारी मैं डिटेल पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, अभी मैं थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, कौन से पैसे लगते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, खुदा हाफिज़।